अभी दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं नाजिम मोटर्स अलीगढ़ इंडिया। गाड़ी है हमारे पास स्पार्क और ये आई है हमारे पास जो है एक्सेल की आवाज़ के लिए। ये देख सकते हैं ये एक्सेल, ये बूट फटने की वजह से ये आवाज़ कर गया है लेफ्ट साइड का। हम बाकी का और भी काम करेंगे इसके अंदर। ये देख सकते हैं शॉकर है इसकी फ्रंट बिल्कुल लीकेज ये। और हमारा इसमें गेयर बॉक्स में ऑयल भी नहीं है, ऑयल भी हमें चेंज करना है जिसकी वजह से गेयर टाइट पड़ रहे हैं। और आपका ये देख सकते हैं आप, ये इसकी डिश है, ये देखें ये डिश जो है बिल्कुल कट चुकी है। ये जिनकी गाड़ी है भाई सब की, उन्होंने इस पर गौर ही नहीं किया। ये देखें ये डिश पैड मैं इसमें नहीं डालूंगा। और ऑयल भी कम निकला है तो इसमें जो है ये देखें एक ऑयल सील इसकी लीकेज है, एक्सेल वाली जो ऑयल आ रहा है। ये पूरा गेयर भीगा हुआ है इसका, ठीक है। मैं फ़िलहाल इसमें जो है हाफ शॉकर डालूंगा और मैं दिखाऊं आपको ये इसके कैलिपर पिन, ये बहुत आवाज़ कर रहा है ये बहुत। हम इसमें इसके बुश बनवाएंगे खराब पर, जिससे हमारा ये आइटम पूरा नया हो जाएगा। ये ब्रेक कैलिपर है ये, बाकी सब सामान खुला है। बाकी मैं आपको दिखाऊंगा जैसा भी होगा। देख सकते हैं आप, ये हमारा झंडू चेला है, समझे। क्या खोलने की हिम्मत नहीं हो रही थी एक्सेल की बोल्ट की, खोल रहा है। खैर बाकी पिछले पहिए हम देखेंगे इसके। देखें भाई साहब हमारे शॉकर आ गए निकल के पुराने और पुराने माउंट, और हमारे भैया ये पड़ गए नए शॉकर न्यू माउंट। ये गेयर ऑयल और अब फिटिंग करेंगे इसकी। ये लग गया हमारा हब, ठीक है। और भैया फिटिंग चल रही है इधर की हमारी। इधर ये एक्सिल भी आपका रिपेयर होकर आ चुका है, ऑयल सील नई लग गई है इसमें। और डिशें आपकी देख सकते हैं भाई, डिशें बेहतरीन सेफ हो चुकी हैं। अब हमारा काम है सिस्टम प्रोसेस पे, बाकी का हम अभी काम करना शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको। गाड़ी भैया हमारी कंप्लीट हो गई है, देख सकते हैं भैया सब। फ्रेंड्स हमने नए शॉकर, नए ब्रेक शू, डिश खराद, ठीक है, कैलिपर के बुश बनवाए। बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहे थे। एक्सेल हमारा रिपेयर हो चुका है, ये लग चुका है। तेल हमने गेयर का डाल दिया इसके अंदर, थोड़ा क्लच टाइट करेंगे। और इसमें एक ऑयल सीली डली हमारी लीकेज कर रही थी, यहाँ से पूरा कंप्लीट। सब माउंट वगैरह शॉकर के नए, यहाँ से पूरी कंप्लीट हो चुकी गाड़ी हमारी हो चुकी है, देख सकते हैं आप। फ्रेंड्स गाड़ी हमारी आगे से कंप्लीट है, जो आवाज़ें थी वो हमारी ख़त्म हो चुकी हैं। अब थोड़ा सा रह गया डाउट, कोई आपको चेक करनी बाकी रह गई है, और उसके हम टायर वगैरह कंप्लीट कराते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारी जो चैवलेट की स्पार्क, ये आप फ्रंट सस्पेंशन इसका हमने करवाया है डिश शॉकर के। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। नाजिम मोटर्स अलीगढ़ यूपी। थैंक यू।